अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम टॉपिक डिस्कस करेंगे कंजर्वेशन ऑफ नेचर के नेचर को जो है वो कंजर्व करना। अब नेचर में क्या किस चीज़ को कंजर्व करना? नेचुरल रिसोर्सेज को। ठीक है। अब रिसोर्सेज हमारे पास ऐसी चीज़ें होती हैं जिनको हम यूज़ कर रहे होते हैं। ठीक है। फैसिलिटीज़ जो हम यूज़ कर रहे हैं जैसे कि फूड है, वाटर है। ठीक है। ये है नेचुरल रिसोर्सेज है। ठीक है। फूड और वाटर जो है हमारे पास नेचुरल रिसोर्सेज है, इनको कंजर्व करना, इनको सेव करना। ठीक है। इसको कहते हैं कंजर्वेशन ऑफ नेचर। अब ये जो रिसोर्सेज हैं ये दो तरह के होते हैं। एक है हमारे पास रिन्यूएबल और दूसरे हैं नॉन रीन्यूएबल। जैसे कि नाम जाहिर हो रहा है, रीन्यूएबल यानी ऐसे ऐसे रिसोर्सेज जिनको हम दोबारा न्यू कर सकते हैं। ठीक है। दोबारा यूज़ कर सकते हैं। नॉन रीन्यूएबल क्या है कि अगर एक दफ़ा हमने उनको यूज़ कर लिए हैं वो ख़त्म हो जाएंगे, दोबारा उनको हम रीन्यू नहीं कर सकते। ठीक है। तो रीन्यूएबल रिसोर्सेज में हमारे पास जो है सोलर एनर्जी आती है, इसी तरह विंड एनर्जी आती है। जबकि नॉन रिन्यूएबल में हमारे पास जो है वो कोल, पेट्रोलियम वगैरह आता है। ठीक है। ये चीज़ें जो है ये अगर ख़त्म हो जाएं तो इनको बनने में जो है वो काफ़ी मिलियन ऑफ ईयर्स जो है वो लगते हैं। ठीक है। तो इनकी कंजर्वेशन हमें कैसे करनी चाहिए? इनको जो है वो हमें वैसे ये दोबारा हम इसको रीन्यू तो कर सकते हैं, लेकिन इनको फिर भी जो है वो केयरफुली यूज़ करना चाहिए। ठीक है। नॉन रीन्यूएबल रिसोर्सेज को कंजर्व करने के लिए, सेव करने के लिए हमारे पास जो है वो 3R प्रिंसिपल जो है वो यूज़ होता है। 3R प्रिंसिपल। ठीक है। जिसमें हमारे पास जो है वो 3R में 3 वर्ड्स हैं। उन वर्ड्स का नाम जो है वो R से स्टार्ट हो रहा है, इसीलिए इसको नाम दिया गया है 3R प्रिंसिपल। देखते हैं ये क्या है। पहला हमारे पास है R1 रिड्यूस, यानी इसका मतलब है कि हमें जो है जो रिसोर्सेज हैं उनका यूज़ जो है वो कम करना चाहिए। यूज़ लेस रिसोर्सेज। ठीक है। कम जो है वो इस्तेमाल करना चाहिए, यानी कि अगर हम वाटर को जो है वो यूज़ कर रहे हैं तो अगर हम उसको कम इस्तेमाल करें, यानी कि अगर हम नहाना है हमने, ठीक है, तो आप जब बजाय शावर के आप जो है वो बाल्टी के अंदर पानी डाल के यूज़ करें। ठीक है। इसी तरह अगर पानी जो है उसका इस्तेमाल नहीं हो रहा तो टैप जो है उसको बंद कर दिया जाए। इलेक्ट्रिसिटी जो है उसको भी कम यूज़ किया जाए, बिजली को भी जो है वो क्या किया जाए, कम यूज़ किया जाए। इसी तरह फूड जो है उसको जो है वो वेस्ट ना किया जाए, किसी जो है वो हेल्प पुअर बंदे को दे दिया जाए। ठीक है। तो ये हमारे पास जो है रिड्यूस प्रिंसिपल ये आता है। इसी तरह ट्रांसपोर्ट में भी देखा जाता है कि अ, अगर ज़्यादा ही अशद ज़रूरत है तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट जो है वो यूज़ की जाए, ये बजाय कि आप जो है वो इंडिविजुअल जो है वो अपनी गाड़ियाँ लेके निकल जाएं और फ्यूल जो है वो ज़ाया करें। ठीक है। और अगर थोड़ी देर का फासला तो आप जो है वो वॉक भी कर सकते हैं। तो सबसे पहला हमारे पास है 3R प्रिंसिपल में R1 रिड्यूस। सेकंड है हमारे पास R2 रीयूज़, यानी कि अगेन जो है अगेन एंड अगेन रिसोर्सेज को यूज़ किया जाए। ठीक है। यानी कि ऐसा नहीं होना चाहिए कि हमारे पास जो एक दफ़ा हमने चीज़ इस्तेमाल करी तो आप उसको जो है वो वेस्ट कर दें। जी, इसके अंदर जितनी भी चीज़ें आती हैं जैसे कि ग्लास है, हमारे पास प्लास्टिक है, पेपर है, क्लॉथ्स हैं, इनको जो है वो बार बार यूज़ करना चाहिए। ठीक है। अगर आप इसको बार बार यूज़ नहीं करेंगे, एक दफ़ा यूज़ करके आप इसको फेंक देंगे तो सॉलिड वेस्ट जो है, पोल्यूशन वो ज़्यादा होगी। ठीक है। हमारे पास रिसोर्सेज जो है वो कम हो जाएंगे। तीसरा हमारे पास है R3, जिसका हम कहते हैं रिसाइकल। यानी कि इसमें क्या होगा कि रिसोर्सेज को रिसाइकल किया जाए। ठीक है। यानी कि प्लास्टिक की जो चीज़ें हैं, इसी तरह पेपर की जो चीज़ें हैं, इसी तरह क्लॉथ्स वगैरह हैं, इन सबको जो है वो अगर ये ख़राब हो गई हैं तो इनको रिसाइकल करके दोबारा जो है वो न्यू बना लिया जाए। इसको जो है वो वेस्ट मटेरियल में ना डाला जाए। ये हमारे पास आता है कि रिसाइकल। कुछ जो है वो साइंटिस्ट हमारे पास जो है वो R4 रीफॉरेस्ट का भी जो है वो कॉन्सेप्ट देते हैं। ठीक है। इसके अकॉर्डिंग क्या है कि प्लांटेशन करनी चाहिए, पौधे जो हैं वो ज़्यादा लगाने चाहिए, जिससे क्या होगा, इन्वायरमेंट जो है वो कूल होगा, शेडी जो है वो ज़्यादा जगह मिलेगी। ठीक है। और वैसे भी जो फॉरेस्ट हैं वो डिफरेंट जो टॉक्सिक गैसें होती हैं उनको अब्जॉर्ब कर लेते हैं और पोल्यूशन जो है वो कम होती है। तो ये था हमारे पास आज का टॉपिक, कंजर्वेशन ऑफ
नेचर।